दोस्तों, मेरा नाम महेश कुमार सिंह है। मैं आपका अपने प्रोडक्ट जो है नया, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि ये क्या है और कैसे काम करता है। तो इसको बर्गर अलार्म सिस्टम बोलते हैं, इंट्रूडर अलार्म सिस्टम बोलते हैं। इसकी डिफिनीशन क्या है? अगर आपके घर या ऑफिस में किसी भी जगह आप इसको यूज करेंगे तो अगर कोई फोर्सफुली वहां पे जाने की कोशिश करेगा, अंदर घुसने की कोशिश करेगा, तो ये अलार्म बजेगा और इसमें जो आपके 2 मोबाइल रजिस्टर्ड होंगे उस पर मैसेज चला जाएगा। अब मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो इसमें क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स के जो होते हैं वो सेंसर्स होते हैं। इसको बोलते हैं डीवीडी, डिजिटल वाइब्रेटर डिटेक्टर। इसको बोलते हैं आपका मैग्नेटिक सेंसर्स। तो इन दोनों को जो है आप डोर पे या फिर आप जो है विंडो पे या किसी भी एंट्री या एग्जिट पॉइंट पे यूज कर सकते हैं। तीसरा ये होता है आपका पैनिक बटन। तो इसका क्या होता है, जैसे आप ऑफिस में अकेले या घर पे अकेले, आपका नौकर या ऑफिस स्टाफ या कोई बाहर से आकर अटैक करता है तो आप इसको प्रेस कर सकते हैं। अब जैसे ही स्टार्ट होगा तो यहाँ पे आपको दिखाएगा, जैसे इसमें आपको सेटिंग कुछ चेंज करनी है तो प्रीवियस सेटिंग अगर रिस्टोर करनी है तो कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं। इसके बाद आप इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। नई एंट्री के लिए ये चीज़ करने होते हैं। अगर आपको कुछ नहीं करना है तो आपको कुछ सेकंड तक वेट करना होगा, ये अपने आप ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। अब इसमें क्या होता है कि ये जो तीसरा सेंसर होता है, चौथा, ये होता है आपका शटर सेंसर्स बोलते हैं। तो इसको जो होता है शटर में यूज करते हैं, स्लाइडिंग डोर में यूज करते हैं, स्लाइडिंग विंडो में यूज करते हैं। तो इसमें क्या है, जैसे ही आपका 1 से 2 इंच का गैप आएगा तब ये सेंसर ऑन हो जाएगा और जो है आपका अलार्म बजने लगेगा और जो मोबाइल रजिस्टर्ड होंगे उसको मैसेज चला जाएगा। ये मोशन सेंसर्स होता है। मोशन सेंसर्स में क्या होता है कि ये जब ऑफिस में कोई नहीं हो तो ये नाइट मोड में ही आप ऑन करते हैं, या डे मोड में भी अगर ऑफिस में कोई नहीं है तभी इसको ऑन करते हैं। तो इसमें क्या होगा कि कोई भी अगर मूवमेंट होगी तो ये जो है ऑफिस के अंदर आपका होगा तो जैसे हूटर आपका बजने लगेगा और जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल होंगे उस पर मैसेज चला जाएगा। तो मैं इसको आपको दिखाता हूं कि ये कैसे काम करते हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं एक इंडिकेटर आ रहा है, यहाँ पे ये इंडिकेटर आ रहा है, मतलब ये आपका जो सिस्टम है एक बैटरी पे जो है नहीं है। तो इसमें एक बैटरी होती है 12 वोल्ट 7 AH की, इसको हम कनेक्ट करते हैं। तो जैसे ही कनेक्ट करेंगे ये इंडिकेशन यहाँ से चला जाएगा और ये अब जो आपका पूरा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया। अब क्या होगा, जैसे ये सेंसर है, अब इस सेंसर पे जैसे कोई फोर्सफुली एंटर कर रहा है, इस सेंसर को अगर किसी ने ऐसे टच किया तो आपका हीटर बजने लगेगा और आपके पास मैसेज चला जाएगा। इस मैग्नेटिक कंटेक्ट को भी अगर कोई हटाता है अपने पोजीशन से तो हीटर बजेगा और मैसेज चला जाएगा आपके पास। और अगर कोई जैसे इस बटन को भी प्रेस करेगा, पैनिक बटन को, तो ये मैसेज जो है चला जाएगा और ये आपका बजना शुरू हो जाएगा। इसी तरह अगर इस कंट्रैक्टर को हटाते हैं 1-2 इंच तब भी आपको मैसेज होगा और ये हीटर बजना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा क्या होता है, जगह ये ऑन है आपका मोशन सेंसर, इसके आगे जब कोई मूवमेंट होगी तो ये जो है बजना शुरू कर देगा। जैसे ये यहाँ से हटाएंगे वो ऑफ हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, जो आपका ये हूटर बजेगा ये आपका 15 से 20 सेकंड तक बजता है और जो आपके पास मैसेज जो इसमें रजिस्टर्ड मोबाइल होंगे उस पर पहुंच जाएगा। तो इसका ये फंक्शन है कंप्लीट। इसमें आपको जो सेंसर्स और ये सब दिए हुए हैं इसको करते हैं। अब इसका जो सॉफ्टवेयर सेक्शन है वो उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। अब इसमें क्या है कि आप सबसे पहले जाएंगे प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाके इसमें एक सॉफ्टवेयर होता है जो आप, इसका नाम है फेस टॉल्क, जिसको आप डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद क्या होगा कि अब आप नए यूजर हैं तो इसको क्या होगा कि आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो इसमें क्या है, नया लॉगिन के लिए यूजर नेम, पासवर्ड, जिसमें सबसे पहले आपको 00 सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसमें एक जो होगा मोबाइल नंबर दिया जाता है, जो यहाँ पे अंदर सिम लगी होती है, यहाँ पे एक सिम होती है, वो नंबर आपको इसमें देना पड़ेगा। उसके बाद आपका नाम, उसके बाद एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, उसके बाद होगा आपका ईमेल एड्रेस और इसको सबमिट कर देंगे। जैसे इसको सबमिट कर देंगे ये डाउनलोड हो जाएगा, आपका कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस। उसके बाद क्या है कि इस तरह से आपको जब ओपन करेंगे तो आएगा। तो इसमें एक यूजर आईडी होगी और एक कोड होता है। तो इसमें जैसे हमने रजिस्टर्ड किया है तो मैंने अपना नाम डाला है इसमें। तो सबसे पहले इसमें क्या है कि यूजर नेम में हमने अपना नाम डाला। उसके बाद पासवर्ड जो है वो हम अपना यूज करेंगे। पासवर्ड यूज करने के बाद हम क्या है लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद ये विंडो हमारे सामने आ जाएगी। अब इसमें क्या है, डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। जैसे इसमें क्या है, आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भर सकते हैं। इसके अलावा क्या होता है कि इसको ऑटो आर्म डिसआर्म कर सकते हैं। एंट्री एग्जिट टाइम आप मेंशन कर सकते हैं। तो इसमें डिफरेंट टाइप्स की जो होता है डेटा वो पूरा एंट्री होगा। तो इसमें जैसे साउंड ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद क्या होता है
कि जैसे आप ऑफिस से बाहर हैं, आपका स्टाफ ऑफिस में पहुंच गया या घर में पहुंच गया, अगर वो ओपन करता है तो अलार्म बजेगा, प्रॉब्लम होगी। तो उसके लिए आप यहाँ से इसको डिसआर्म या आर्म कर सकते हैं। तो इसको मैं अब डिसआर्म कर रहा हूँ। तो डिसआर्म की बटन दबाएंगे, यहाँ पे एक कोड डालेंगे, जो आपका कोड है उस कोड को डालेंगे और डालने के बाद इसको ओके प्रेस करेंगे। ओके करते ही यहाँ पे आप देखेंगे एक मैसेज आ जाएगा और ये आपका सिस्टम जो होगा वो डिसआर्म मतलब डिस्कनेक्ट हो जाएगा। और जब आपका ये डिस्कनेक्ट हो गया, अब अगर आप वो डोर ओपन करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई हुटर नहीं बजेगा, कोई कुछ नहीं होगा। उसके बाद जैसे शाम को बंद करने के बाद आप अब इसको फिर से ऑन करना है तो आप अपने घर से ही बैठे बैठे इसको ऑन कर सकते हैं। तो इसको हर कोई ऑपरेट नहीं कर पाएगा, जिसको कोड पता होगा वही ऑपरेट कर सकता है, दूसरा आदमी इसको नहीं कर पाएगा। इसके अलावा इसमें क्या होता है, जब इसको ऑन या ऑफ करेंगे यानी आर्म डिसआर्म करेंगे तो जो 2 रजिस्टर्ड मोबाइल होते हैं उस पर आपके पास मैसेज आ जाएगा कि आपका सिस्टम ऑन हो गया है और आपका सिस्टम जो है वो ऑफ हो गया है। तो इस तरह से सारी इंफॉर्मेशन आपके मोबाइल पे आती रहेंगी और इसको आप वहां से घर से भी बैठ के ऑपरेट कर सकते हैं। तो आप इसको जो है कहीं से भी बैठ के ऑपरेट करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर इसमें क्या है कि जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए उसमें मैसेज का ऑप्शन होना चाहिए और वो सारी चीजें होंगी। तो ये आप ऑन कहीं से भी कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं 9911607784 पे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।